हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल कुक विद रंगीला पे। तो आज जो हम बनाने वाले हैं वो एक ऐसा मशरूम की सब्ज़ी है जो आप बिना बनाए तो इसको रह ही नहीं सकते। और जिनको भी मशरूम नहीं पसंद है उनको आप ये सब्ज़ी बना करके खिला दीजिएगा तो उनका ये सब्ज़ी फेवरेट होने वाला है, ये मेरी गारंटी है। इतना टेस्टी ये सब्ज़ी बन के तैयार होता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे 200 ग्राम मशरूम ले लिए हैं। मशरूम को अच्छे से वॉश करने के बाद इसको काट लेंगे इस तरह से। और इसके बाद हम ले लिए हैं यहाँ पे घर का दही, ये फ्रेश दही है, खट्टा नहीं होना चाहिए। दही में डाल देंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया पाउडर, जो बेसिक मसाले होते हैं बस वही डालेंगे, गरम मसाला, भुना जीरा पाउडर और थोड़ा सा डाल देंगे कसूरी मेथी। और कसूरी मेथी डालने के बाद हम डाल देंगे थोड़ा सा यहाँ पे नमक, हल्का सा टेस्ट के हिसाब से। अभी डाल देंगे मस्टर्ड ऑयल इसमें। और ऑयल डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे मसाले के साथ, दही को अच्छे से फेंटना है। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सब्जी। तो पहले इसको अच्छे से इसको मिक्स कर देना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना हो। और इसके बाद हम जो कटा हुआ मशरूम है उसको डाल देंगे। और यहाँ पर हम काट लिए हैं टमाटर, शिमला मिर्च और प्याज। इस तरह से क्यूब्स में कटा हुआ प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च को भी डाल देंगे। और ये सारी चीज़ को डालने के बाद इसको हम अच्छे से मैरिनेट कर देंगे, कोट कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सारी सब्ज़ी के ऊपर ये दही का मिक्सर जो है पूरे अच्छे से लग जाए। और इसको हम छोड़ देंगे कुछ देर के लिए। तब तक यहाँ पे कढ़ाई में हम ऑयल दे दिए हैं, ऑयल चढ़ा दिए हैं। ऑयल जब गर्म हो जाएगा थोड़ा सा हम डाल देंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और इसके बाद जो हम तैयार करके रखे थे दही के साथ इसको डाल देंगे। और इसको डालने के बाद इसको हाई फ्लेम पे ही हम इसको कुक करेंगे। तो इसको चलाते हुए कुछ देर इसको चलाते हुए हाई फ्लेम पे कुक कर लेंगे। अगर आप यहाँ पे फ्लेम को लो कर देंगे तो पानी छोड़ देगा, तो फिर वो अच्छा नहीं बनेगा, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो यहाँ पर इसको हम हाई फ्लेम पे इसको अच्छे से कुक कर लिए हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये हो चुका है। इसको हम निकाल लेंगे। तो जिस बर्तन में हम इसको मिक्स किए थे दही वाले बर्तन में, उसी में हम इसको निकालेंगे। और साड़ी को इस तरह से अच्छे से क्लीन करते हुए इसको पहले दूसरे बर्तन में रख लेना है, दूसरे बर्तन में डाल देंगे। और फिर से हम सेम पैन ले लिए हैं, पैन को धोने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस उसी पैन में हम थोड़ा सा ऑयल, थोड़ा सा जीरा डाल दिए हैं। जब जीरा अच्छे से पक जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज, टमाटर और हरी मिर्च। और इसको हमको अच्छे से भूनना है। आप यहाँ पे इसकी जगह पेस्ट भी डाल सकते हैं या फिर आप ग्रेट करके भी प्याज टमाटर को डाल सकते हैं। थोड़ा सा डाल देंगे नमक ताकि प्याज और टमाटर अच्छे से जल्दी से गल जाए। और इसको हम अच्छे से भून लेंगे। अभी हम जब अच्छे से प्याज टमाटर थोड़ा सा भुन गया है तब हम इसमें डाल देंगे कुटा हुआ अदरक और लहसुन, बस 1 चम्मच ही डालेंगे। अच्छे से चलाते हुए इसको भी भून लेना है ताकि इसका कच्चा फ्लेवर ख़त्म हो जाए। अब हम डाल देंगे इसमें जो बेसिक मसाले होते हैं, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। और थोड़ा सा यहाँ पे हम डाल देंगे गरम मसाला पाउडर, भुना जीरा पाउडर। सारे बेसिक मसाले डालने के बाद हम इसको अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अब ये मसाले जले ना, इसके लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा पानी भी डालेंगे। तो हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद इसको अच्छे से मसाले को भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पानी डालने के बाद इसको हम भून लेंगे अच्छे से मसाले को। और तो आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से भुना गया है, ऑयल सेपरेट हो गया है। अब जो हम इसको फ्राई करके रखे थे सब्जी और शिमला मिर्च, प्याज और मशरूम को, इसको हम इसमें डाल देंगे। और इसमें डालने के बाद इसको चलाते रहेंगे, इसको अच्छे से भून लेंगे मसाले के साथ। अभी ज़्यादा नहीं भूनना है इसको क्योंकि पहले से भी हम इसको भुने हुए हैं। बस या फिर गर्म पानी इसमें हम डाल देंगे। तो जिस बर्तन में दही लगा हुआ था उसी बर्तन में हम थोड़ा सा गर्म पानी ले करके इसमें डाल दिए हैं। आप देख सकते हैं बस इतना ही पानी डालना है और इसको अच्छे से 2 से 3 मिनट के लिए इसको अच्छे से कुक कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे सब्जी बनके तैयार हो चुका है। बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है, लिक्विड नहीं है। अगर आप ग्रेवी रखना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा ग्रेवी रख सकते हैं, लेकिन ये सब्जी इसी तरह से बहुत ही टेस्टी लगता है, अच्छा लगता है। तो यहाँ पर हम इसको सर्व कर दे रहे हैं, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बनाना भी बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान है। तो आप देख सकते हैं बनके तैयार हो चुका है, इसको हम सर्व कर दिए हैं। तो अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर आप अभी तक नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।